ਕਿਉਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਲਾਏ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸ਼ੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈਆ ਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾਂ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ
ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕੇ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵ ਹੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਹੋ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹੇ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵ ਹੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰ ਹੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵ ਹੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸ ਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਨੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਜੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮਹ ਭਗਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲੇ ਵਿਲਾਏ ਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਵਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋ ਵਿਣ ਨਾ ਵੈ ਨਾ ਹੀ ਕੋ ਥਾਉ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮ ਨਿਰੰਕਾਰ।
ਭਰੀਆ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੈ, ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਆ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕੈ ਰੰਗੇ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨੋ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨੋ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਉ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪ ਪਉ ਜਾਣੈ, ਅੱਗੇ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ਼, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੀ ਇਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਇਹ ਵੜ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਗ ਦਾ ਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੂਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ,
ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਦ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾ ਕੀ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਹੈ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹੇ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ ਕੀ ਕੀਟਾ ਆਈ ਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ
ਕਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰ, ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ, ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ, ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ, ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ, ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ, ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ, ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ, ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਾਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਉ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਉ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨ ਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ। ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਇ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜਿਨੀ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰੂ ਡਿੱਠਾ ਰਾਮ ਰਾਜ, ਜਿਨੀ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰੂ ਡਿੱਠਾ ਰਾਮ ਰਾਜ, ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ। ਕੋਈ ਕਰਗਲ ਸੁਣਾਵੇ ਹਰ ਨਾਮ ਕੀ, ਸੋ ਲੱਗੇ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਨ ਮਿੱਠਾ, ਕੋਈ ਕਰਗਲ ਸੁਣਾਵੇ ਹਰ ਨਾਮ ਕੀ, ਸੋ ਲੱਗੇ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਨ ਮਿੱਠਾ, ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ। ਜਿਨੀ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰੂ ਡਿੱਠਾ ਰਾਮ ਰਾਜ, ਜਿਨੀ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰੂ ਡਿੱਠਾ ਰਾਮ ਰਾਜ, ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ।
ਹਰ ਦਰ ਗਏ ਗੁਰ ਸਿੱਖ ਪਹਿਨਾਈਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰੂ ਦੁਠਾ। ਹਰ ਦਰ ਗਏ ਗੁਰ ਸਿੱਖ ਪਹਿਨਾਈਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰੂ ਦੁਠਾ। ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਾਨੂੰ, ਵਧਾਈਆਂ ਜਿਨੀ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰੂ ਡਿੱਠਾ ਰਾਮ ਰਾਜ, ਜਿਨੀ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰੂ ਡਿੱਠਾ ਰਾਮ ਰਾਜ। ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਨਕ ਹਰ ਹਰ ਹੋਇਆ, ਹਰ ਹਰ ਮਨ ਉਠਾ। ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ ਜਿਨੀ ਮੇਰਾ ਸਤ ਡਿੱਠਾ ਰਾਮ ਰਾਜ, ਜਿਨੀ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰੂ ਡਿੱਠਾ ਰਾਮ ਰਾਜ। ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ ਜਿਨੀ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰੂ ਡਿੱਠਾ ਰਾਮ ਰਾਜ, ਜਿਨੀ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰੂ ਡਿੱਠਾ ਰਾਮ ਰਾਜੇ। ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾਈਆਂ ਵਧਾਈਆਂ ਗੁਰ ਸਿੱਖਾਂ ਮਨ, ਵਧਾ। ਚਮਕਣ ਤਾਰੇ, ਚਮਕਣ ਤਾਰੇ, ਚਮਕਣ
ਚਮਕਨ ਤਾਰੇ ਚਮਕਣ ਤਾਰੇ ਬਿਨੀ ਰਹਿਣੜੀ ਚਮਕਣ ਤਾਰੇ ਜਾਗੇ ਸੰਤ ਜਨਾ ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਪਿਆਰੇ। ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਕੇ ਇੱਕ ਬਾਹਰੀ ਅਰਥ ਵੀ ਨਿਕਲਤੇ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਗਹਿਰੇ ਅਰਥ ਵੀ ਨਿਕਲਤੇ ਹੈ ਜੋ ਭਾਵ ਅਰਥ ਹੈ। ਬਿਨੀ ਰਹਿਣੜੀਏ ਚਮਕਣ ਤਾਰੇ रात का समय है, बिन्नी कहते हैं हुमस भरी रात, पंजाबी में जिसे त्रेल कहते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बिन्नी रह नड़िए चमकन तारे, आकाश में तारे चमक रहे हैं,
और जागे संत जना मेरे राम प्यारे, जो उस प्रभु के प्यारे हैं, संत हैं, महापुरुष हैं, वो उस वक्त जाग कर नाम जपते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, सारे बोलिए धन गुरु नानक। एक तो इसका अर्थ ये होता है, और दूसरा अगर गहरे अर्थ पर विचार करें तो महापुरुष समझाते हैं कि जिस प्रकार आकाश के मंडल पर तारे चमकते हैं, गुरुमुख प्यारे संत जन उनकी आत्मिक अवस्था में, आत्मिक मंडल पर उनके भीगे हुए मन नाम से चमकते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि अगर शब्द का भाव अर्थ लेंगे ना, तो उसका विचार काफी ज्यादा गहरा है, क्योंकि आगे की पंक्तियां सारे भीतर की ही बात कर रही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जागे संत जना मेरे राम प्यारे, और ये जाग रहे हैं। यहां पर जागने का भाव है जिनका मन जागा हुआ है, जाग रहे हैं। जाग क्यों रहे हैं, आगे की पंक्तियों में इसका विस्तार आया है। किसी के घर में बहुत सारा धन पड़ा हो, हीरे जवाहरात पड़े हो, उसको रात को नींद नहीं आती कि चोर लूट कर ले जाएंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जागते हैं वो, चाहे बारी बारी से जागे, बैंक के बाहर पहरेदार खड़े होते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वो भी जागते हैं बारी बारी से, सोते नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मुझे अब भी याद है, शायद अब भी कई जगह पे होता होगा, जब मैं छोटा था तो घर के बाहर से गोरखा या वो पहरेदार गुजरते थे जो कहते थे जागते रहो, डंडा बजाते थे और कहते थे जागते रहो कि ध्यान रखो। यहां पर वाणी इसी बात का उपदेश दे रही है कि महापुरुषों के मन जागे रहते हैं, क्यों, नाम की राखी के लिए। जो नाम धन जप जप कर इकट्ठा किया है, जिस अवस्था को प्राप्त हुए हैं, आत्मिक मंडलों में जिनके नाम के सितारे चमक रहे हैं, उन्हें डर होता है कि ये काम क्रोध लोभ मोह अहंकार इसे लूट ना ले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस डर से वो उनका मन जागा रहता है, हमेशा अलर्ट रहता है उनका मन कि कहीं कहीं से कोई चोर आ ना जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसलिए जो महापुरुष होते हैं आंख झुकाकर चलते हैं, इसलिए जो महापुरुष होते हैं बोलने से पहले 10 बार सोचते हैं कहीं किसी का हृदय ना दुख जाए, क्योंकि एक एक कदम वो सोच कर रखते हैं। क्योंकि एक कदम सही उठाया हुआ गुरु के नजदीक ले जाता है, एक कदम गलत उठाया गुरु से कहीं दूर ले जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। यहां पर जो बात हो रही है, जागे संत जना मेरे राम प्यारे, ये मन के जागने की बात है। बाहर तो अपने आप जाग जाएगा, जिसका मन जाग गया उसका शरीर तो रात को सो ही नहीं सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। राम प्यारे सदा जागे, सदा जागे, करते क्या है, अलर्ट रहकर। मन हमेशा जागता रहता है, अलर्ट रहकर करते क्या है, नाम सिमरे अन्य दिनों, नाम सिमरे, एक श्वास भी कहीं बिरथा ना चला जाए, इस बात की फिक्र में जागते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक।
एक होता है शरीर का जागना, एक होता है मन का जागना। शरीर का जागा हुआ मन से सोया हुआ हो सकता है, पर जिसका मन जाग जाए उसका शरीर सोया हुआ भी जागता है। यहाँ से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी इसीलिए तो कहा करते थे, कहते थे लोग कहते हैं कि बहुत टेंशन है, लोग कहते हैं कि काम की बड़ी टेंशन है, पढ़ाई की बड़ी टेंशन है, बहुत सारी दुनिया की टेंशन है। यानी संत सिंह जी मस्कीन जी ये बात अक्सर कहा करते थे, कहते थे जितनी टेंशन एक संत को होती है उतनी टेंशन का 1% भी दूसरों को नहीं होता। फिर से बोलिए धन गुरु नानक, 1% भी। क्योंकि संत को हमेशा जागते रहना पड़ता है कि कहीं काम वासना ना घेर ले, कहीं क्रोध ना घेर ले, लोभ ना घेर ले, मन ना घेर ले, लोभ मोह अहंकार इनसे लड़ता रहता है वो भीतर से हर वक्त। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्यों? बाबा आनंद सिंह जी को किसी ने सवाल किया, अब तो आपने गुरु नानक को पा लिया है, अब तो आपने गुरु नानक को पा लिया है, अब क्यों इतना नित्यनेम करते हो? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अभी इतने इतने घंटे मूल मंत्र का जाप। बाबा आनंद सिंह जी कहने लगे, ये वाड़ लगाते हैं, वाड़ जो इकट्ठा कर लिया है, जो मिल गया है, कहीं गवाच ना जाए, कहीं चोर लेकर भाग ना जाए, इसलिए ये वार लगा कर रखते हैं। नित्यनेम की वार से ये बचा रहता है। बाबा आनंद सिंह जी अक्सर ये वचन किया करते थे, बाबा खेम सिंह जी ये वचन किया करते, संत बाबा सुखदेव सिंह जी ये वचन किया करते थे, दास को कहा करते थे, कहते थे नाम जपना बहुत मुश्किल है, नाम जपना, क्योंकि वाणी कहती है आखण औखा साचा नाव। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, नाम जपना मुश्किल है पर जप कर उसे संभालना उससे कई गुना ज्यादा मुश्किल है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जप बहुत सारे लोग लेते हैं, संभालता कोई विरला है। बाबा आनंद सिंह जी ने तो एक बार यहां तक कह दिया वचन कि जितना हमारी दिन की कमाई होती है नाम जप कर, जो हमारे हुक्म में सेवादार रहते हैं उनकी भी कमाई उतनी ही होती है क्योंकि वो हमारे हुक्म में चलते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर वो सब गवा लेते हैं एक दूसरे को बुरा भला कहकर, निंदा कर कर, चुगली कर कर, आंखों से पाप, वही काम क्रोध लोभ मोह अहंकार, इन सब में हम सब अपना गवा लेते हैं, और महापुरुष क्योंकि उनके मन जागे हुए हैं वो संभाल लेते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पंक्तियां कह रही है, श्रवण कीजिए। सिमरे अन्य दिनों सदा जागते हैं, इसीलिए उनके नाम, उनका मन जो नाम में रमा हुआ है वो
आत्मिक मंडलों में वो सितारे चमकते रहते हैं, नाम के सितारे। भीगे हुए मन प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसीलिए महापुरुषों को बड़ी फिक्र रहती है कि जिस दिन नाम जपने में मन ना लगा चमक कम हो जाएगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। चमक का भाव है रस कम हो जाएगा, आनंद कम हो जाएगा। इस डर से जागते रहते हैं। चमकनता चमकनता रे, चरण कमल ध्यान हृदय, प्रभ विसर नाही एक खिनो। उस परमात्मा के कोमल चरण अपने हृदय में बसा कर वो नाम जपते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो संत जन होते हैं चरण कमल ध्यान हृदय जपते हम भी हैं, पर हमारा ध्यान कहीं और होता है। जपते महापुरुष भी हैं, उनका ध्यान शब्द में चरणों में होता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। रम जाते हैं वो शब्द का रूप हो जाते हैं। तज मान वो विकार मन का कल मला दुख जा रहे हैं। सारे विकार को अग्नि में जला देते हैं वो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसीलिए तो कहा है ना, एक राम दशरथ कहे कोट कोट सुख होए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम भी राम राम कहते हैं, पर एक राम है जो दशरथ कहता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दस पापों से रहत होकर जब कोई राम कहता है उसका फल ये वो है जो राजा जनक ने अपने एक घड़ी का सत्संग देकर पूरे नरक खाली करवा लिए थे। उस प्रकार से जपा हुआ नाम पापों से रहत होकर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुषों के भीगे हुए मन के सितारे
आत्मिक मंडल पर इसलिए चमकते हैं क्योंकि जब वो नाम जपते हैं दोषों से रहत होकर जपते हैं, पाप में मलिन होकर नहीं, पापों से रहत होकर जपते हैं। तज मान, सबसे पहले अहंकार, मोह विकार मन का, कल मला दुख जारे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। महापुरुष जिनके मन जाग जाते हैं, ज्यादातर जो दास ने देखा है महापुरुषों का जीवन साथ में रहकर, रात को बिल्कुल नहीं सोते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर आराम करना है तो शाम के वक्त कर लेते हैं और रात को नहीं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पातशाह ने जब गुरु अंगद देव जी की झोली में श्री जपजी साहब जी की बाणी डाली ना, तो एक बड़ा महत्वपूर्ण वचन किया उन्होंने उस वक्त। कहने लगे श्री जपजी साहब जी की बाणी 24 घंटे में हर वक्त पढ़ी जा सकती है, कभी भी, इसका फल है। पर यहाँ पर एक बात बड़ी स्पष्ट तौर पर गुरु नानक पातशाह ने कही, कहने लगे पर अगर इसका अगम्य फल प्राप्त करना है, अगम्य के कहने से बाहर, कथन से बाहर, अगर श्री जपजी साहब जी के फल को प्राप्त करना है तो रात के सवा पैर रहते ये पाठ करना चाहिए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब दास ने ये बात पढ़ी ना, तो दास मन ही मन बड़ा मुस्कुराया, खुश हो गया, क्योंकि सबसे पहले सवा पैर होता है सत्संग जी रात को 2:15 बजे, एक पैर होता है 3 घंटे का, आधा पैर 1.5 घंटे का, और 1/4 हो गया 1.25 घंटा, यानी कि 2:15 बजे रात को। और जब यहाँ पर लाइव शुरू होता है ना पाठ, तो 2:15 बजे पहले श्री जपजी साहब जी के पाठ शुरू होते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु ने खुद ही करवा लिया। यहाँ पर गुरु नानक पातशाह ने गुरु अंगद देव जी को वचन किया, अगर श्री जपजी साहब जी के पाठ का अगम्य फल प्राप्त करना है तो रात के 2:15 रहते ये पाठ करना चाहिए, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब बहुत लोगों पर कृपा है और बहुत ज्यादा लोगों पर यह नहीं है कि 2:15 बजे उठ सके। जो 4 बजे उठते हैं, 5 बजे उठते हैं, 4:30 उठते हैं, उनके चरणों पे भी दास का सर के अमृत ले उठ रहे, संभाल रहे हैं। पर मन में एक ख्याल जरूर रखना, मन में एक हमेशा एक विचार रखना कि आगे बढ़ना है। किसी का 4 का नित्यनेम है तो मन में यह भावना रखे कि 3:30 पे आना है, 3 पे आना है। जिसका 3 पे है 2:30 पे आना है, और जिसका 2:30 पे है 2 पे, और जिसका 2 पे है गुरु मेहर करे 12:30 पे आना है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जरूर मन में ये भावना रखना कि आगे बढ़ना है, क्योंकि जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे रस बढ़ता जाएगा और इस लिस्ट में आकर शामिल हो जाएंगे। गुरु नानक मेहर करे इस लिस्ट में नाम शामिल हो जाए। कौन सी चमकनता रे, जाके संते
ਚਮਕਨ ਤਾਰੇ ਚਮਕਨ ਤਾਰਾ ਚਮਕਨ ਤਾਰੇ अगर गुरु के प्यारे बनना है आज भी मौका है, अमृत वेला संभाल लो, जो रास्ता गुरु दिखा रहे उस पर चल लो, उसी में सुख है, बाकी दुख ही दुख है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। 12 बजे से लेकर आज भी, क्योंकि नई नई संगत जुड़ती है, आज भी बहुत सारे कमेंट्स, बहुत सारे लोगों के मैसेजेस आते हैं कि अमृत वेले का सही टाइम क्या है। छोटी सी बात है, फिर दास बता देता है। हम गृहस्थियों के लिए अमृत वेले का समय 3 से 6 बजे है। महापुरुष कहते थे, महापुरुष तो 12-12.30 बजे स्नान करके बैठ जाते हैं, पर कहते थे कि समझो किसी का शेड्यूल नहीं बनता 3 से 6 का, रात को काम करके आता है लेट, वो 12 बजे स्नान करके भी अपना नित्यनेम करके सो सकता है। 1.5 घंटा मिनिमम गुरु को दे दो थकावट हो तो, वरना 2.5 घंटा नेम करके फिर सो जाओ। अगर थकावट है, किसी वजह से बीमारी है, कुछ है, 1.5 घंटा फिर भी करना है मिनिमम, ये समय गुरु को दे दो, और हो सके तो 2.5 घंटे मिनिमम। और अगर गुरु मेहर करे, प्यारे बनना है, पूरी रात गुरु को दे दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इस मन पर ना कई चीजों का प्रभाव होता है। जैसा वातावरण होता है मन को असर करता ही करता है। धूप में बैठेंगे गर्मी लगेगी लगेगी, मन थोड़ा विचलित तो होता ही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सर्दी में मन की अवस्था और होती है, गर्मी में और, बरसात में और, इसीलिए टाइम के मुताबिक राग भी बने हुए, राग मूड को दर्शाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इन सारी बातों को समझकर परखकर ही इस संसार में किसी भी धर्म के जो ऋषि मुनि हुए हैं, महापुरुष हुए, अवतार हुए हैं, सब ने एक बात कही है, एक ही बात सबकी कॉमन है, अमृत वेला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक कि अगर नाम जपने में मन लगाना है तो सबसे इंपॉर्टेंट जो वेला है, वक्त है, वो अमृत वेला है, रात का चौथा पहर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। एक बात को थोड़ा यहाँ गहराई से समझ ले, फिर वही बात आती है कि दो प्रकार के लोग हैं यहाँ पर, जो कहते हैं जो जब नाम जपे तभी अमृत वेला, वो बात गलत नहीं है, पर ये अवस्था मिलने में टाइम लगता है। महापुरुष समझाते थे, दास ने पहले भी ये बात कई बार कही है कि जब नया नया कोई गाड़ी सीखता है तो खाली रोड पर ले जाया जाता है उसे, क्योंकि वहां ट्रैफिक नहीं है, गाड़ी ठुकेगी नहीं कहीं पर, चलाने वाला आराम से सीख लेता है। पर एक बार सीख गया
फिर ट्रैफिक में भी चला लेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पहले पहले मन जोड़ने के लिए अमृत वेला बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली में तो जिसे रस आ जाए ये तो एंड तक इम्पोर्टेंट है, पर जो लोग ये बात कहते हैं उन्हें दास समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि अमृत वेला इतना इम्पोर्टेंट इसलिए है कि जो पहले पहले नाम जपना सुरत जोड़ना शुरू करते हैं तो दिन के समय तो विचारों की ट्रैफिक इतनी ज्यादा होती है कि नाम की गाड़ी दौड़ाई नहीं जा सकती। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर अमृत वेले ट्रैफिक विचारों का ना के बराबर होता है। ना कोई फोन आएगा, ना कोई फोन करेगा, ना कोई काम है। अगर मैं दुनियावी तरीके से समझाऊं तो उस प्रकार से दास बात कर रहा है, वरना गुरु का तो हुक्म है अमृत वेला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर हमें गुरु से ज्यादा आजकल साइकोलॉजी ज्यादा पसंद है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु पर श्रद्धा विश्वास कम है ना, वरना इन बातों को जरूरत ही नहीं पड़ती। गुरु ने कहा, बात खत्म। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर आज के जनरेशन सवाल पूछती तो भाई समझ लो, अमृत वेले विचारों का ट्रैफिक ना के बराबर होता है। सिमरन की गाड़ी दौड़ाना बड़ा आसान होता है, पर एक बार प्रैक्टिस हो गई, अमृत वेले उठ उठ के नाम जपने की सुरत जुड़ गई, लिव जुड़ गई, फिर दुकान पर बैठे हो, ऑफिस में बैठे हो, 100 काम के बीच में भी, विचारों के ट्रैफिक के बीच में भी सिमरन की गाड़ी दौड़ती रहती है, क्योंकि लिव जुड़ जाती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस संसार के हर धर्म में इस पहर को विशेष कहा है। सिख धर्म ने इसे अमृत वेला कहा, हिंदू धर्म ने इसे ब्रह्म मुहूर्त कहा, एम्ब्रोसियल पीरियड, और फजर की नमाज जो होती है मुसलमानों में वो भी अमृत वेले ही होती है, सुबह के चौथे पहर, रात के चौथे पहर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब आप अंदाजा लगाइए कितना इंपॉर्टेंट होगा ये अमृत वेला, कितना इंपॉर्टेंट होगा। गुरु नानक पातशाह से गुरु अंगद देव जी ने पूछा था ना सवाल, स्नान कर रहे थे गुरु नानक पातशाह, गुरु अंगद देव जी बाहर बैठे उनके वस्त्र पकड़कर नदी में स्नान कर रहे हैं गुरु नानक पातशाह। गुरु नानक पातशाह अचानक स्नान करते करते हाथ ऊपर किए और जुड़ गए सूरत, कहने लगे धन है वो, धन है तू। पहले उसे कहा एक ओंकार को, धन है तू और धन है तेरे प्यारे जो अमृत वेले उठ के तुझे इस वक्त याद कर रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि उस वक्त अमृत वेला था। गुरु नानक पातशाह ने भीगे हुए मन से ये वचन किए कि धन है वो जो इस वक्त तुझे याद कर रहे हैं। गुरु अंगद देव जी, भाई लैणे जी उस वक्त तो चुप रहे, पर जब अमृत वेला खत्म हो गया, सुबह हो गई, तो भाई लैणे ने सवाल पूछा, पाचा आपने आज ये पंक्तियां कही स्नान करते हुए, अमृत वेले का कितना महात्म है, थोड़ा बताइए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरे गुरु नानक पातशाह ने उस वक्त जो वचन किए गुरु भाई लैणा जी को, जो आगे चल के गुरु अंगद देव जी बने, वो वचन बड़े कीमती। कहने लगे, जिस सोने को तिजोरी में रखना हो उसे परखा जाता है, राजा उसे परखता है फिर खजाने में शामिल करता है। कहते हैं ऐसा ही निरंकार का भी खजाना है जहां पर भगत संत जन रहते हैं। कहते हैं जिसे भी उस खजाने में उन्हें शामिल करना होता है निरंकार को, पहले उस इंसान को अमृत वेला बख्शता है निरंकार। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये कसवट्टी है जिसको अमृत वेला मिल गया, मानो गुरु नानक पातशाह ने तरस किया है, अब अपने पास अपने खजाने में अपने हृदय में उसे स्थान देने वाले हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, इस अमृत वेले को संभालो। भाई ये दो पंक्तियां पढ़े फिर विचार करते हैं।
बिनि रेन रिए बिनि रेन से सुनना शेख फरीद जी, भगत शेख फरीद जी, पैर इतनी कमाई उनकी। पर एक दिन मन में आलस आ गया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कई बार ना जब गुरु नहीं मिलता, जब प्राप्ति नहीं होती, ये उस वक्त की बात है जब उन्हें प्राप्ति नहीं हुई थी अभी, कई बार जब प्राप्ति नहीं होती मन कई बार थोड़ा डोल जाता है कि क्या रोज रोज जपना, आता तो है नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, आज नहीं जपूंगा। यही मन की अवस्था फरीद जी अपनी बता रहे हैं कि एक दिन मेरा मन आलस कर गया। फरीद जी को आज आलस आ गया कि आज मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा फजर की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्या फर्क पड़ेगा नहीं पढ़ूंगा एक दिन, तो वैसे भी कौन सा आ रहा है वो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, खुदा मिल कहां रहा है। मन में आलस आ गया, सो गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, उस दिन अमृत वेले नहीं जागे शेख फरीद जी, सो गए, वो भी नाराज होकर खुदा से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब सुबह उठे, असल में ना मुझे जो लगता है, जहां तक मेरी समझ काम करती है, मुझे सही गलत का ज्ञान इतना तो नहीं, पर मुझे लगता है ऐसा दिन शेख फरीद जी के जीवन में एक दिन भी नहीं आया होगा। ये हमें ज्ञान देने के लिए, रास्ता दिखाने के लिए ये पंक्तियां वो अपने आप पर ले रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, ऐसा हो नहीं सकता कि शेख फरीद जी के जीवन में ऐसा दिन आया हो कि अमृत वेला ना संभाला हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो अपना उदाहरण देकर हमें समझा रहे हैं। पर शेख फरीद जी सो तो गए, पर सारी रात करवटे बदलते रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक कि आज उठा नहीं हूं, आज उठा नहीं हूं, आज उठा नहीं हूं। पश्चाताप से सारी रात बीत रही है, क्योंकि नाराज है खुदा से कि तू आता नहीं। और जब सुबह उठे तो सारा शरीर दुखी है, मन दुखी है, परेशान है कि आज क्यों नहीं उठा। और यहां पर शेख फरीद जी ने बड़ी प्यारी पंक्तियां उच्चारण की है सत्संग जी, बहुत ही प्यारी, बड़ी प्यारी, श्रवण कीजिए। अजना सुती कंत स्यों
सजना सुती कंत स्यो अंग मुड़ मुड़ जाए। एक गुरबानी की पंक्तियां हैं, ध्यान देना, फिर से सर्वे कीजिए। अजना सुती कंत स्यो अंग मुड़ मुड़ जाए पूछो दोहागड़ी तुम क्यों रे बिहाए जाए पूछो दोहागड़ी बोलिए। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भगत फरीद जी कह रहे हैं, एक रात मैं अपने पति के साथ नहीं सोई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अपने आप को स्त्री रखा है, खुदा को पति रखा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उदाहरण दिया है सुहागन का, एक रात मैं अपने पति के साथ नहीं सोई, मेरा मन भी दुखी है, मेरा तन भी दुखी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये गुरु नानक ने तर्क किया है भाई। भगत फरीद जी कह रहे हैं, एक रात में अपने पति के साथ नहीं सोई, जागने को यहाँ पर अमृत ले जागने को पति के साथ सोने से तुलना की है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कि पति का संग नहीं किया, खुदा की इबादत नहीं की, मेरा मन भी दुखी, मेरा तन भी दुखी। वो लोग कैसे सुख से सो लेते हैं जो उठते ही नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। चमकन ता बिनी रे नड़िए
ईरान के सूफी संत हाफिज हुए हैं। सूफी संत जिनका नाम है हाफिज, जो बात भगत फरीद जी कह रहे, शेख फरीद जी, वही बात इन्होंने की एक दिन। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। प्राप्ति हुई नहीं थी, प्राप्ति के पहले की अवस्था होती है साथ संगत जी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कई बार मन आकाश की ऊंचाइयों को छू रहा होता है, कई बार मन गिर जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उदास हो जाता है मन, कई बार लड़ लड़ कर थक जाता है। यही हालत यहाँ पर सूफी संत हाफिज जी की हुई। प्राप्ति हो नहीं रही थी, सारा जीवन लगा दिया था इबादत में, एक दिन तस्बीह रख दी, एक तरह से फेंक ही दी। यार से बोलिए धन गुरु नानक। और मन में ये भी ठान ले कि आज फजर की नमाज भी नहीं अदा करूंगा, वुजू भी नहीं साजा। वुजू कहते हैं पांच स्नान, जो हमारे में पांच स्नान है, दो हाथ दो पैर मुंह धोना। यार से बोलिए धन गुरु नानक। के नाम जपने से पहले हाथ पैर मुंह धो लेने चाहिए, सूक्ष्मता से मन ज्यादा जुड़ता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मन में आए कि एक दिन नहीं करूंगा तो क्या हो जाएगा, इतने दिन किया है क्या हो गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तस्बीह फेंक दी और मन बना लिया कि फजर की नमाज भी अदा नहीं करूंगा। तस्बीह फेंकी ही थी, मन में यह ख्याल आया था, एक उनका मुरीद भागा भागा आया, कहने लगे आपके खास मित्र जिनकी उम्र भी बहुत छोटी थी, अभी कल ही आपके साथ बैठे हुए थे, यहाँ पर बातें कर रहे थे, उनका इंतकाल हो गया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भाव डेथ हो गई है उनकी, मर गए। ये बात सुनते ही हाफिज एकदम हैरान हो गया, हैरान रह गए कि इतनी छोटी उम्र थी उसकी, बड़ा भी नहीं था, कोई बीमारी भी नहीं थी, ऐसा कुछ लग ही नहीं रहा था कि जाएगा और चला गया। उसी वक्त तस्बीह उठा ली, या खुदा मुझे माफ कर, और फजर की नमाज अदा करने के लिए वुजू साजने लगे, कहने लगे कहीं ऐसा ना हो कि मंजिल पर पहुंचने से पहले ही रास्ता खत्म हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भाव खुदा को पाया ना हो और बीच में ही जीवन खत्म हो जाए, कहीं ऐसी घड़ी ना आ जाए, इबादत एक दिन भी नहीं छोड़नी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी ये बात समझाया करते थे ना कि काल रूपी नाग हर एक के सर पर लटका हुआ है, पता नहीं कौन से दिन किसको डसना है उसने, और जब डसेगा परमात्मा के दरबार में, जब वहां पर हाजिरी होगी, तो ये नहीं पूछा जाएगा दुकान खोली कि नहीं, बिजली का बिल भरा है कि नहीं, सामान घर का खरीदा है कि नहीं। वहां पर एक ही सवाल होगा, नित्यनेम संभाला अमृत वेले कि नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हाफिज के मन में ये ख्याल आया कि कहीं रास्ता खत्म ना हो जाए, मंजिल पहुंचने से पहले ही मैं खत्म ना हो जाऊं। यही बात बाबा आनंद सिंह जी कहते थे, मन में रहनी चाहिए हमेशा। जिस दिन मन में आलस आए कि आज अमृत वेले नहीं उठता हूं, मन से कह देना कि पता नहीं ये तेरे जीवन का आखिरी दिन ना हो, क्या पता कल उठ पाए या ना उठ पाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। चमकन तारे
बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर ये अमृत वेला अगर बन गया ना साथ संगत, क्योंकि मूल मंत्र नाम जप जप कर ये ज्ञान ही तो हासिल करने, और मॉरल है मूल अमृत वेला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अमृत वेला बन गया, सब कुछ अपने आप होने लग जाएगा, ऑटोमेटिक सिस्टम है। किसी प्रकार अमृत वेला बन जाए, और गुरु नानक के मेहर से इस वक्त गिनती नहीं है जितने लोग प्रोजेक्टर्स पर हर जगह पर संगत जुड़ी हुई है, क्योंकि दास को वीडियोस आती है। हजारों लोग एक एक प्रोजेक्टर के आगे बैठे, ऐसे वीडियोस भी हैं। 100-150 लोग बैठे हैं, ऐसे वीडियोस भी हैं। घरों में लोग बैठे हैं, वो वीडियोस भी हैं। तो अंदाजा नहीं है कितने लोग जुड़े होते हैं। और इन लोगों का नेम, जितने भी संगत इस वक्त जुड़ी हुई है, मुझे ये भी एक्सपीरियंस हो चुका है इतने सालों में कि इसमें से 50% लोग तो चालिया खत्म होते अगले दिन ही सो जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो इंतजार कर रहे होते चालिया कब खत्म होगा, 40 दिन ही करना, ये सोच मत रखना। इसीलिए दास ने ये टॉपिक लिया है आलस का, कि अमृत वेला जो छोड़ने की सोचते हैं, जिन्होंने पाया है, जिन्हें नाम ध्याया, गए मशक्कत घाल, घाल ना घालिया उन्होंने, मेहनत की है, आलस से नहीं मिल सकता वो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मन से आलस निकालो। बाबा नानक सिंह जी तो इसके आलस को तोड़ने के लिए बड़ा प्यारा एग्जाम्पल दिया करते थे, और मुझे लगता है ये एग्जाम्पल सच्चा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये सच्चा एग्जाम्पल ही है। बाबा नानक सिंह जी कहते, एक साधु बैठा है तालाब के किनारे, तालाब के किनारे बैठा है। अति की सर्दी है। अगर आप नॉर्थ की साइड में जाएंगे ना, इस वक्त नवंबर दिसंबर में वहां पर कई बार हल्की सी बर्फ जमी होती है तालाबों में ऊपर, क्योंकि टेम्परेचर -1 भी चला जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। -1, -2 कॉमन हो जाता है। महापुरुष बैठे हैं पेड़ के नीचे तालाब के किनारे, अमृत वेले का समय है, टेक लगा के बैठे हैं कि अभी स्नान करूंगा और नाम जपूंगा। कंबल लपेटा हुआ है, साधु है, मन की साधना कर रहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर ठंडा पानी इतना है, इतनी ठंड है, कंबल से कंबल उतारने का मन नहीं कर रहा है स्नान करने के लिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पानी ठंडा है, ऊपर बर्फ जमी हुई है तालाब के ऊपर हल्की हल्की सी। मन में आलस आ रहा है कि आज रहने देता हूँ, स्नान किए बिना भी तो नाम जप सकता हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यहाँ पर यह बात भी दास खोल के बता दे, स्नान किए बिना भी नाम जपा जा सकता है। बाबा खेम सिंह जी तो कई बार ये वचन किया करते थे कि कई बार, एक बार कोई दीवान चल रहा था, संगत उठ के जाने लगी 3 बजे, बाबा खेम सिंह जी ने कहा, भाई कभी कभी बाणी का स्नान भी कर लिया करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पूछा कहाँ जा रहे हो, कहने लगे स्नान करने।
कहने के आज पानी का छोड़ो, वाणी का स्नान कर लो, भाव वाणी में बैठे रहो जुड़े हो तो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब इसका मतलब कोई दूसरी तरफ ले जाए स्नान करने की जरूरत नहीं है, नहीं, बड़े ध्यान से समझना इस बात को। बिना स्नान किए भी नाम जपा जा सकता है, पर ना स्नान करके मन बहुत ज्यादा जुड़ता है, चुस्त रहता है। और अगर कोई कैसी स्नान कर ले मन और ज्यादा जुड़ता है। दास को तो हुक्म है महापुरुषों को कि हर रोज कैसी स्नान करना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि कैसी स्नान करने से मन ज्यादा जुड़ता है, स्वच्छता भी रहती है। पर किसी की तबीयत खराब है, आलस आ रहा है, तो नाम जपना ज्यादा इंपॉर्टेंट है स्नान करने से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो पांच स्नान करके नाम जपने बैठ सकते हैं। पर जो साधु महापुरुष होते हैं ना, वो इस चीज में आलस नहीं करते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो इतना सा भी रिस्क नहीं लेते मन ना जुड़ने का, इसलिए वो स्नान जरूर करते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अब ये साधु कंबल लपेट कर बैठे हैं पेड़ के नीचे। बार बार मन से जंग युद्ध चल रहा है, आज रहने दे। दूसरी आवाज आती है अंतरात्मा की, नहीं तो बिना स्नान के नाम जपेगा, मन नहीं जुड़ेगा। फिर ये लड़ता है मन से, नहीं आज रहने देता हूं, बर्फ जमे हुए ठंडा पानी है, कंबल उतारने का दिल नहीं कर रहा। कहते हैं एक घंटे तक आप मन से युद्ध करते रहे। वो साधु बाबा नंद सिंह जी ये घटना सुनाया करते थे, कहते थे एक घंटे तक अपने मन से युद्ध करता रहा ये साधु, और आखिर में इतना क्रोध आ गया, इसी से रो आ गया अपने आप पर कि मैं इतना आलस कर रहा हूं, कंबल समेत तालाब में छलांग मार दी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बर्फ वाले पानी में कंबल के साथ कपड़ों के साथ खड़े रहे पूरी रात, और कहा मन तेरी सजा है ये, पहले तो तू स्नान करके सूखे कपड़े डाल सकता था, आज तूने एक घंटा मेरा वेस्ट कर दिया। अमृत वेले का नाम जपने नहीं दिया मुझे, स्नान करने नहीं दिया, मन तुझे सजा है, शरीर को भी सजा है कि आज पूरी रात बर्फ के पानी में खड़े रहकर तुझे सजा देनी है, नाम जपना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी कहते थे और महापुरुषों ने दास को पर्सनली समझाया था, जिस दिन अमृत वेला छूट जाए, ऐसा जीवन में दिन आना नहीं चाहिए, पर अगर कभी ऐसा हो जाए तो कहते थे पूरा दिन ना बात करनी है, ना कुछ खाना है, और पश्चाताप करना है, और अपना कोई काम भी नहीं करना। कि जहां इतना बड़ा नुकसान हो गया है तो काम का नुकसान तो कुछ भी नहीं उसके सामने, वो भी नुकसान कर अपना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने का भाव मन डर जाए कि कहीं अगले दिन भी मैं नहीं उठा तो फिर से यही सजा मिलेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। साव बात की एक बात है, सारी बातों की एक बात कि अमृत वेला संभालो, किसी प्रकार संभालो। दास की हाथ जोड़कर बेनती है, गुरु नानक का हुक्म है, इतनी सारी टीम, इतने सारे लोग लगे हुए हैं इस अमृत वेले में, गुरु ने कृपा की है, तरस किया है, इतने सारे स्थानों पर चल रहा है, उन सब की सारे सेवादारों की, दास भी सेवादारी है उनके साथ, बस दास कीर्तन करते हैं, उनकी अलग अलग सेवा है हर एक की। हम सब सेवादारों का एक ही मकसद है कि संगत का अमृत वेला बन जाए, किसी प्रकार बन जाए कि जो आनंद जो खुशी हमें मिली है अमृत वेला संभाल कर वो सबको मिल जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्योंकि अमृत वेले के बिना दुख नहीं कटेंगे, अमृत वेले के बिना दुनियावी दुख खत्म ही नहीं होंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो बात और है कि दूसरे दुख शुरू हो जाती है फिर आत्मिक। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये दूसरी पहलू है, पर उन दुखों में और इन दुखों में बहुत फर्क होता है।
ये पहलू ही अलग है, बीच में बात आ गई। गुरु नानक पातशाह का हुक्म है, साचा साहेब साच नए पाख्या पाओ पार आखे मंगे दे दे दात करे दातार, फेर के अग्गे रखिए जित दिस्या दरबार, मुंह के बोलन बोलिए जित सुन तरे प्यार, अमृत वेला सच नाओ वड्याई विचार, करमी आवे कपड़ा नदरी मोख द्वार, नानक एवें जानिए सब आपे सचार। हर से बोलिए धन गुरु नानक, अमृत वेला सच नाओ वड्याई विचार, अमृत वेला संभाल लो। दास की हाथ जोड़कर बेनती है, रिक्वेस्ट है कि 40 दिन मत करना, केवल हमेशा के लिए संभाल लो। अमृत वेले उठो, स्नान करो, जिस नाम पहले श्री जपजी साहब जी का पाठ कर लो। अगर अमृत छका हुआ है तो 5 वाणियों का पाठ करो, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का हुक्म है। अगर नहीं छका हुआ पहले श्री जपजी साहब जी का पाठ करो, गुरु नानक पातशाह का हुक्म है। उसके बाद जो मन करे, जिस पाठ में जिस सिमरन में आपका मन जुड़ता हो, चाहे मूल मंत्र हो, चाहे वाहेगुरु हो, चाहे राम राम हो, जिसमें मन जुड़ता हो वो लेकर बैठ जाओ। मन जुड़ना आवश्यक है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कौन सा नाम जप रहे वो आवश्यक नहीं है, मन जुड़ना आवश्यक है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, बिना जपे भी कईयों का मन जुड़ जाता है और कईयों का जप कर भी नहीं जुड़ता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, गुरु नानक मेहर करे। मेरी गुरु के चरणों में सारी संगत के लिए अरदास है कि पाचा सबको अमृत वेले की दात दे दे, सबको। और उन सारी संगत के चरणों की धूल की खैरात में मेरा अमृत वेला भी बना रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, और इस लिस्ट में शामिल हो जाए किसी प्रकार। जागे संत जना मेरे राम प्यारे, जागे संत जना मेरे राम प्यारे, जागे संत जना मेरे राम प्यारे, चमकनिता चमकनिता चमकनिता। एक पंक्ति है बड़ी कमाल के साथ में, समाप्ति करते करते बात मन में आ गई। एक पंक्ति है बड़ी प्यारी जो मेरे बड़े काम आती है, तो क्योंकि वाणी की पंक्ति है, एक एक वाणी का एक एक अक्षर मंत्र है, ज्ञान है। जब आलस आए ना, जिसको समझो ज्यादा आलस आता है किसी भी काम में, नाम जपने में जब आलस आए, तो ये पंक्तियों का पाठ कर लिया करो, क्योंकि वाणी की पंक्ति मन को सपोर्ट करती है, एक वातावरण बना देती है, मन को ताकत से भर देती है कलयुग से लड़ने के लिए। कौन सी पंक्ति है, श्रवण कीजिए, इसकी धुनी लगाते हैं। इस पंक्ति को वाणी में सिंधी भाषा में लिखा गया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, वंज मेरे आलसा, वंज मेरे आलसा, मेरे
ਕਰ
ਕਰਾਵੇ ਹਰ ਦਮ ਹਰ ਵੇਲੇ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਾਂ ਮੇਰੇ ਦਾਤਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਾਂ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹੀਦ ਦਸਵੀਂ ਕਵਿਓ ਬਾਚ ਬੇਨਤੀ ਚੌਪਈ ਅਮਰੀ ਕਰੋ ਹੱਥ ਦੇ ਰਚਾ ਪੂਰਨ ਹੋਏ ਚਿਤ ਕੇ ਇੱਛਾ ਤਬ ਚਰਨਨ ਮਨ ਰਹੇ ਹਮਾਰਾ ਆਪਣਾ ਜਾਨ ਕਰੋ ਪ੍ਰਿਤ ਪਾਰਾ ਹਮਰੇ ਦੁਸ਼ਟ ਸਭੈ ਤੁਮ ਕਾਵੋ ਆਪੋ ਹੱਥ ਦੇ ਮੋਏ ਬਚਾਵੋ ਸੁਖੀ ਬਸੇ ਮੋਰੋ ਪਰਵਾਰਾ ਸੇਵਕ ਸਿੱਖ ਸਭੈ ਕਰ ਤਾਰਾ ਮੋਰ ਅੱਛਾ ਨਿਜ ਕਰ ਦੇ ਕਰੀਐ ਸਭੈ ਰਨ ਕੋ ਆਜ ਸੰਗਰੀਐ
पूर्ण होए हमारी आशा, और भजन के रहे प्यासा, तुम्हें छाड़ कोई और ना त्याओ, जो पर चाहो सो तुम ते पाओ, सेवक सिख हमारे तारी है, चुन चुन सत्र हमारे मारी है, आप हाथ दे मुझे उभरी है, अर्ध काल का त्रास नुवारी है, पूजो सदा हमारे पछा, सहियस तुझ जो करियो रचा, राख लियो मोए राखण हारे, साहिब संत साहिब प्यारे, दीन बांध दुष्टन के हंदा, हो पुरी तकर दस कंता, काल पाए ब्रह्मा बप तरा, काल पाए सब जो अवतरा, काल पाए कर विष्ण प्रगासा, सकल काल का किया तमासा, जवन काल जो की शिव कियो, वेद राज ब्रह्मा जो थियो, जवन काल सब लोक सवारा, नमस्कार है ताए हमारा, जवन काल सब जगत बनायो, देव दैत जग छनि उपजायो, आद अंत के अवतारा, सोई गुरु समझो हमारा, नमस्कार तिस ही को हमारी, सकल प्रजा जिन आप सवारे, सेवकन को शिव गुण सुख दियो, सतरन को पल मोहबत कियो, कट कट के अंतर की जानत, भले बुरे की पीर पछानत, चीटी ते कुंजर अस्तोला, सब पर कृपा दृष्ट कर भोला, संतन दुख पाए ते दुखी, सुख पाए साधन के सुखी, एक एक की पीर पछान, कट कट के पट पट की जान, जब उदकर्ष करा कर तारा, प्रजा तर्क तब दे अपारा, जब अकर्क कर तो कब, जेते बदन श्रेष्ठ सब दार है, आप अपने बोझ उतार है, तुम सब ही ते रहत निरालम, भेद भेद अरे आलम, निरंकार निर्विकार निर्लंब, आद अनिल अनाद असंभव, ताका मूढ़ उचारत भेदा, जाको पेव न पापत भेदा, ताको कर पान अनुमान, महा मूढ़ कछ भेद न जान, महान देव को कहत सदा शिव, निरंकार का चिन्हत न पेव, आप अपनी बुद्ध है जेती, तो पिन पिन तो तुमरा लखा न जाए पसारा, कुछ सजा प्रथम संसारा, एक रूप अनूप स्वरूपा, परंतु पयोरा व कई कोपा, अंडज जेरज से तज कीनी, कुछ खान बहो रच देने, कहूं कुल राजा अब बैठा, समट प्यो संक्रिय फैठा, सगरी सृष्ट दिखाए अचंभव, आद जुगाद स्वरूप से अंभव, अब रक्षा मेरी तुम करो, संगरो दुष्ट जिते उठवत उत पाता, सजल मलेश करो रण काता, जे अस तुझ तव सरणी परे, जिनके दुष्ट दुखत हव मरे, उर्क जवन पग परे तिहारे, जिनके तुम संकट सब डारे, जो कल को एक बार त्यै है, ताके काल निकटने आए हैं, रक्षा होई ताए सब काला, दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला, कृपा दृष्टन जाए निहरो, ताके ताप तनक मो हरो, और तो सिद्ध कर्म सब होई, दुष्ट छा छै सके न कोई, एक बार जिन तुम्हें संभारा, काल पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा, दुष्ट लोक ते रहा, खड़ग के तुम्हें शरण तिहारी, आप हाथ दे ले ओ बारी,
ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ, ਦੁਸ਼ਟ ਦੁਖ ਤੇ ਲਿਓ ਬਚਾਈ, ਖੜਗ ਕੀਤ ਮੈਂ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ, ਆਪੋ ਹੱਥ ਦੇ ਲਿਓ ਬਾਰੀ, ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ, ਦੁਸ਼ਟ ਦੁਖ ਤੇ ਲਿਓ। ਰਾਮ ਕਲੀ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ, ਆਨੰਦ ਕਿਉਂਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ, ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ, ਸਤਿਗੁਰ ਤਾਂ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇ ਕੀ ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਾਧਾਇਆ, ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਪਰੀਆਂ ਸ਼ਬਦ ਗਾਵਣ ਸਾਰਨਾ, ਅੰਗੀਕਾਰੋ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਾਰ ਸਭ ਸਵਾਰਨਾ, ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੇਰੇ, ਘਰ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸਭ ਕੁਛ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੁਪਾਰੇ, ਸੱਚੇ ਸਹਿਬ ਕਿਆ ਨਾਈ ਘਰ ਤੇਰੇ, ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ, ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰ, ਸੱਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ, ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ, ਕਰਸਾਨ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ, ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈਆਂ, ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਸਭਾਗੇ ਘਰ ਸਭਾਗੇ ਸਬਦ ਵਾਜੇ, ਕੱਲਾ ਜਿ ਕਰਤਾਰੀਆਂ, ਪੰਜ ਦੂਤ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ, ਮਨ ਸੁਣੋ ਵਡਭਾਗੀ ਹੋ, ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ, ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਪਾਇਆ ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਸੂਰੇ, ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਿਆ ਭਰਪੂਰੇ, ਬਿਨਵੰਦ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ ਵਾਜੇ, ਅਣਹ ਧੁਰੇ ਸਲੋਕ ਪਾਉਣ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ, ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਂ ਆਈਆਂ ਵਾਚੇ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਜਿਨੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿ
ਸ਼ਕਤ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਕਿਓ ਛੋਟੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਆ
ਸ਼ੌਰਤ ਦੀ ਪੌੜੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਡਿੱਗ ਹੀ ਪੈਣੀ ਏ। ਇਹ ਪੈਸੇ ਦੀ ਦੌੜ ਤਾਂ ਗਿੱਲਾਂ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿਣੀ ਏ। ਇਹ ਸ਼ੌਰਤ ਦੀ ਪੌੜੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਡਿੱਗ ਹੀ ਪੈਣੀ ਏ। ਇਹ ਪੈਸੇ ਦੀ ਦੌੜ ਤਾਂ ਗਿੱਲਾਂ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿਣੀ। जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। नमः शिवाय। शिव जी सदा शिवा।
गुरु जी सदा जय गुरु जी की।